इलेक्ट्रोलाइट्स का शुमार उन ज़रूरी अशिया में से है जिन्हें हमें हमा वक्त अपने पास पोल्ट्री बर्ड्स के लिए इब्तदाई तिब्बी मदद के तौर पे पेशगी दस्तियाब रखना चाहिए। पानी में हल करके परिंदों को पिलाए जाने वाले इलेक्ट्रोलाइट्स बर्ड्स के लिए तनाव, अजसाम में पानी की कमी, बीमारी या आर्जा, बड़े पैमाने पे किसी किस्म की स्ट्रेस और दीगर बहुत सी दबाव की कैफियत में हंगामी सूरत हाल में काम आते हैं। किसी भी वजह से खाने पीने में अदम दिलचस्पी दिखाने वाले बर्ड्स के लिए सबसे बेहतरीन हिकमत अमली ये है कि जल्द से जल्द उनके अजसाम में पानी की मिकदार में इजाफा किया जाए, इन्हें हाइड्रेटेड रखा जाए और इस मकसद के लिए इलेक्ट्रोलाइट्स बहुत काम आते हैं। इनका बुनियादी किरदार आयंस और पानी का तवाज़न बरकरार रखना है। इसलिए जब भी इस तरह की कैफियत के शिकार जानदार को देखें तो बिला ताहिर तजवीज़ करदा मिकदार से इलेक्ट्रोलाइट्स इस्तेमाल करवाएं।